अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। दोस्तों डेली की रूटीन, हमें चारा लेके आना होता है और अपनी बकरियों को डालना होता है। इसके बाद हम अपने सारे मामला देखते हैं, लेकिन आज सबसे पहले चलेंगे पैरेट जोन में। पैरेट जोन में एक सरप्राइज़ है, तो यार पैरेट जोन में चलते हैं। पैरेट जोन में जाके आपको देते हैं सरप्राइज़। और सरप्राइज़ के लिए मैंने बोरा ले लिया, तो आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि क्या सरप्राइज़ है। चलिए आए चलते हैं पैरेट जोन में। तो यार पैरेट जोन में आने से पहले हमारे पास सरप्राइज है पेट जोन में। अब पता नहीं कौन सी कबूतर ने एग दे दिया है, ये तो नहीं पता। तो चलिए आए चलते हैं पैरेट जोन में, देखूंगा इसमें कौन सी फीमेल जाती है और फिर आपको बताएंगे कि इसने एग दिया है। अभी चलते हैं पैरेट जोन में। और यार बुरा तो मैंने बाहर ही रख दिया सरप्राइज वाला, इसको पकड़ लेते हैं। ओए भाई, क्या हाल है तुम्हारा? आज नहीं बाहर आए? बाहर नहीं आना? माशाल्लाह यार, अच्छी ग्रोथ कर रहा है, बहुत प्यारा क्यूट है, वाइट कलर का है। इसके पाँव पे भी बाल है, बड़ा प्यारा। दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला इसको सलामत रखे। इसको बड़ा करेंगे, हैंड टेम करेंगे यार इसको, और ये वाले को दोनों को मिला के हैंड टेम करेंगे। ये भी वाइट बनेगा दोस्तों, और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि किस किस के बेबी हैं। ये भी नहीं भी आपको बताया किसका बेबी है, ये भी नहीं बताया। ये जिनके नीचे पड़े हुए हैं इनके बेबीज नहीं है, किसी और के बेबीज हैं। और यार एहसान ने लवबर्ड को वायर लगाई हुई थी बड़ी पक्की करके, ये फिर बाहर आ गए हैं। पता नहीं कैसे बाहर आ जाते हैं। ओए क्या आप कैसे बाहर आ गए हो यार? काफी दिन फोन रहा है कि बाहर नहीं आए थे, मगर ये बाहर आ गए हैं। यार एहसान की अम्मी की तबीयत ठीक नहीं हुई यार, दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला उनको जल्द सेहत याब करे और वो मेरे साथ आगे भी व्लॉग बनाया करे। यार हॉस्पिटल में अपनी वालदा के पास हो, तो इस वजह से आया नहीं है, मैं अकेला भी व्लॉग कर रहा हूँ। तो दोस्तों सरप्राइज ये है कि हमारे कॉकटेल ने दे दिए हैं एग। अभी आपको दिखाते हैं यार। इसके नीचे थोड़ा सा बुरा डालना है। और यार 2 मरतबा इन्होंने पहले एग दिए हैं, इनके एग ज़ाया हो गए हैं। अब कोशिश करूंगा कि यार इनके एग से बच्चे ज़रूर निकले। यार दोस्तों एक एग इसका वो वहाँ पे गया हुआ है, बकाया है इसके नीचे है, तो इसके नीचे ज़्यादा सा बुरा डालते हैं ताकि ये अपने अंडों पे सही तरह बैठ के इनको इंक्यूबेट करे और बच्चे निकाल लें। फीमेल बहुत अग्रेसिव हो रही है, वो अंडों पे बैठी हुई है और गुस्सा कर रही है। इसको एक मरतबा निकाल लेता हूँ बाहर, और उसके बाद इसके अंडों के नीचे डाल लेता हूँ पूरा, ताकि यार इसके अंडे जो हैं ख़राब ना हो, पीछे निकल जाते हैं। अंडे बिखर गए हुए हैं, तो इनको सीधा करते हैं। ओए होए, ओ भाई कहाँ निकल गए हो यार? 4 एग इसने दिए हुए हैं, इनके नीचे पूरा डाल देते हैं ज़्यादा सा, ताकि अंडे इसके नीचे रहें और इसके अंडे ख़राब ना हो। यार 3 एग वो हैं, एक ये पड़ा हुआ है, इसको भी कर देता हूँ इसके नीचे। तो यार इसके नीचे पूरा डाल देते हैं ताकि अंडे इसके नीचे रहें, दूर ना निकले। ओए ओए, अंडों के ऊपर चला गया सारा। वही यार इसका बॉक्स भी इस तरह लगा हुआ है, मेरे से सही हो नहीं रहा। और अभी इसको रखते हैं अच्छे से, ठीक करते हैं। यार बॉक्स को निकालना पड़ेगा एक मरतबा, तो ये तो लगा भी बड़ा पक्का है, निकल भी नहीं रहा, क्या करें इसका। ओए ओए, इस तरह इसकी एग मैंने कर दी हैं। 4 एग है बकाया, ये खुद ही थोड़ा बहुत इनको सेट कर लेगी। अभी इसको बंद कर देते हैं ताकि ये अपने एग के ऊपर आके बैठ जाए। चलो भाई चले जाओ अपने एग के ऊपर और इनको इंक्यूबेट करो। बाहर जाके बकरियों को चारा वगैरह डालते हैं, और फिर उसके बाद दोबारा से मैं पैरेट जोन में आऊँगा। पैरेट जोन में आके सब पैरेट को दाना वगैरह डाल दूंगा। तो यार चलो आज चलते हैं, यहाँ जाके बकरियों को चारा डालते हैं। चारा दे रहा हूँ तुम्हें मैं, ये लो। मक्खी जीनी, रेशमा, आ जाओ यार चारा खाओ। मक्खी जीनी सब्र करो, तुम्हें भी देता हूँ चारा यार। ये लवबर्ड की फीमेल रोजाना अंदर घुसी होती है, बैठी होती है, मैं रोजाना देखता हूँ, मगर इसने एग नहीं दिया होता। अल्लाह करे यार ये एग दे दे। बैठी तो होती है मगर कोई चक्कर नहीं आती भी।
चलो भाई अंडा शंडा दे दो। हाँ जी किधर कॉर्नर में घुस के बैठ गए हो? पकड़ता हूँ तुम्हें। एहसान पकड़ता है यार, उसको बड़ी प्रैक्टिस है इनको पकड़ने की, मेरे से इतनी जल्दी पकड़े नहीं जाते हैं ये। हाँ शोर मचा रहे हो कि उसे भाई यार, एक तो मैंने पकड़ लिया, दूसरा भी पकड़े इसके अंदर घुसाता हूँ। चलो इसके अंदर भाई क्या करने आते हैं? चलो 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 नीचे आओ। तुम उनके बेबीज भी मार देते हो और उनके अंडे भी तोड़ देते हो बजिस के। हाँ भाई क्या करने आते हो? देखो मैंने तुम्हें दाना डाल दिया, इसके अंदर जाओ और दाना खाओ सुकून से अपना। चलो अपनी पानी डालना, पानी भी डालता हूँ मैं तुम्हें। तो यार मजिस को भी दाना डाल देते हैं। ये लो भाई दाना आ गया तुम लोगों का, तुम दाना खाओ। और लब्बड़ तुम्हारा दाना पड़ा हुआ है अभी। हाँ यार इनका दाना पड़ा है, मगर इनको और डाल देते हैं थोड़ा। दाव तुम्हारा भी पड़ा है, ये लो तुम भी और ले लो थोड़ा सा। चलो भाई अभी लब्बड़ तुम्हें मैं आगे पानी डालता हूँ। हाँ जी अंदर आ गई हो, खाइयो दाना दाना चारा चूरा। चलो भाई तो किधर जा रही हो? चलो भाई अपनी मर्जी से आ जाना बाहर। यार रेशमा ने फिर उसको भगा दिया। रेशमा क्या करती है, उसका चारा भी गिरा देती है तू। और चल वापिस, चल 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 यार, इसको बांधते हैं, ऐसे तो बहुत काम खराब है। चलो भाई इधर खाओ। तो दोस्तों कबूतरों को, मुर्गियों को मैंने दाना डाल दिया, सारे पेट्स को दाना पानी डाल दिया। अभी लवबर्ड को मैंने पानी डालने जाना है, वहाँ मैं पानी डाल दूंगा। यार आप दोस्तों ने दुआ करनी है कि यार हमारी कॉकटेल की फ़ीमेल अब यार बेबीज़ निकाल दे। मुझे बहुत शौक़ है और एहसान को भी शौक़ है, वो कहता है कि इसको ना हैंड टेम करेंगे। तो दुआ करनी है कि वो बेबीज़ निकाल ले, फिर उसको हम हैंड टेम करें और उसको उड़ाया करेंगे यूं शूं, फिर वापस आके हाथ में बैठा करेगी। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। मिलेंगे इंशाल्लाह फिर एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।